तो नमस्कार दोस्तों, आज का वीडियो जो टॉपिक है, आज हमारे पास एक पल्सर 150 आई है। इसमें प्रॉब्लम आ रहा है। तो अभी गाड़ी चला के देखें तो भैया बोल रहे हैं कि देखिए इसमें थोड़ा आवाज़ आ रहा है। तो हमने चला के देखा तो हम सोचे कि कहीं से आवाज़ आता होगा इंजन से, चाहे टाइमिंग टैपिक कहीं से भी। लेकिन देखिए इसमें प्रॉब्लम कहाँ आ रहा है, देखिए यहाँ पर भैया थोड़ा कैमरा लगे नजदीक, थोड़ा यहाँ पे साउंड देखिए यहाँ पे जब गचकी में चल रही है ना, छोटा बड़ा गचकी में तो डन डन आवाज़ आ रहा है ना। तो चलिए इसको कैसे ठीक करते हैं और दिखलाते हैं आपको, है ना। तो भैया बोले कि भैया इसको चेंज कर दीजिए। हम बोले नहीं भैया इसको ठीक कर देंगे, है ना। और बहुत सारा ये ठीक किए हैं प्रॉब्लम। तो गाइस देखिए यहाँ पे जो है आपके पास एक टंकी पैड होना चाहिए और एक टेस्टर होना चाहिए और यहाँ पे एक छुरी होना चाहिए और थोड़ा सा फेविक्विक का डब्बा होना चाहिए। चलिए इसको कैसे करना है, चलिए आपको दिखलाते हैं ना। तो दोस्तों देखिए ये जो है ये इसका जो साइज़ है तकरीबन मतलब 1 इंची से थोड़ा कम होगी, 1 इंच मान चलिए। चलिए इसको थोड़ा सा जो है 1.5 mm के करीब चौड़ा इसको काटते हैं और जो लेंथ है 52 इंची के लमसम में काटते हैं इसका लेंथ। और काटने के बाद चलिए इसको नापते हैं। और ये देखिए ये थोड़ा सा बड़ा हो गया है तो थोड़ा इसको छोड़ कर देखिए यहाँ पे जो है एक टेप आता है, उस टेप को उखाड़ लेते हैं और इसको थोड़ा सा ऊपर करते हैं। तो यहाँ पे देखिए दिखलाइए भी यहाँ पे देखिए यहाँ पे थोड़ा गैप आ जाता है। और चलिए इसी में थोड़ा ये इसको पुश करते हैं ना। इसका जो सोल्यूशन है इसमें अंदर जो टाइट हो जाएगा और इसमें जो है इसको पुश करते हैं ना। ऐसा पुश करना है कि ये बाहर भी ना दिखे, भद्दा भी ना लगे और जो मेरा प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाए, ठीक है। तो चलिए देखिए ये वाला जो है अंदर चला गया और इसको करते हैं। और देखिए बाहर निकल गया तो इसको भी अंदर करते हैं, ठीक है। और ये देखिए ये अंदर चला गया, बराबर सब कर लिया। और ये छुरी है यहाँ पे लगेगी, ये छुरी की मदद से थोड़ा सा हम बराबर इसको कर लेते हैं, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है और यहाँ पे देखिए अभी थोड़ा सा साउंड आ रहा है ना। चलिए इसको और ठीक करते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे एक अंदर डाल दिए, एक और डालना पड़ेगा इसमें ताकि ये काफ़ी दिन से लूज़ हुआ होगा। तो चलिए इसको भी अंदर डाल देते हैं इसमें फटाफट। तो गाइस देखिए यहाँ पे दोनों डाल दिया और यहाँ पे जो है थोड़ा थोड़ा फेविक डालेंगे ताकि जो है इसमें अच्छा तरह से सेट हो जाए। और इसमें देखिए 2-3 बार पुश करते रहेंगे ताकि जाम ना हो जाए। चलिए तो गाइस देखिए यहाँ पे सारा चीज़ फिनिशिंग करने के बाद देखिए यहाँ पे देखिए एकदम कंपनी से एकदम जितना फिट होने चाहिए। और देखिए ये बैठ गया एकदम तुरंत। और उस समय क्या करते थे ना, ढक ढक आवाज़ आ रहा था, है ना। इस वीडियो में यही समझाना था हमको कि इस तरह से प्रॉब्लम आए तो इस ट्रिक से आप बना सकते हैं ना। तो आज का वीडियो के बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद।